अरे भगवान, ये पागल लड़की अपने फोन के पीछे एप्पल को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो यह लड़की एप्पल को उठा रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने अखरोट को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो यह लड़की अखरोट पर खड़ी है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के पीछे आम को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़का कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का आम का छिलका खींच रहा है। मतलब औसम यार।